चिंकी तू उधर जा, चल कस्टमर को बेवकूफ बनाते हैं। तरबूज ले लो 50 रुपए में, इधर आओ 10 रुपए में, 10 रुपए में। अरे मैडम ये तरबूज इतना सस्ता कैसे दे रही हो? अरे भैया बस ले लो। अच्छा तो चलो एक पीस दे दो मुझे। अरे वाह आज तो बड़ा सस्ता तरबूज मिल गया है यार, इसने अंदर का खाली दिया। चलो कोई बात नहीं खा लेता हूँ। अरे बेटा इधर आओ, कहाँ जा रहे हो? अंकल ये तरबूज कितने का दे रहे हो? बेटा बहुत करके लूंगा अंकल, कहीं आप भी मुझे इसी तरह बेवकूफ तो नहीं बना रहे हो? बेटा मैं बहुत ईमानदार हूँ, तू खा के देख ले पहले। अच्छा अंकल कितने के हैं? बेटा ये सारे पूरे 40 रुपए के पड़ेंगे। अच्छा मतलब 10 का एक। अब मैं जल्दी जल्दी खा लेता हूँ। बहुत मजा आया अंकल जी, आपके तरबूज तो बहुत अच्छे हैं। ये लो 10 रुपए। अभी 4 लेगा तो 10 रुपए के पड़ेंगे। अंकल आप मुझे पागल मत बनाओ। लड़के मैं बहुत ईमानदार हूँ, ये देख यहाँ पे लिखा है एक खाओगे तो 50 रुपए का दूंगा। अंकल जी मेरे पास तो 50 रुपए नहीं है। तो क्या हुआ, ये बैग तो है ना। अच्छा तो फिर ये बैग ही ले लो।